एक बार ब्रह्मा और विष्णु के बीच श्रेष्ठता को लेकर विवाद हुआ। उनके बीच में एक अनंत ज्योतिर्लिंग प्रकट हुआ जिसका न आदि था न अंत। इस घटना ने अहंकार को नष्ट कर शिव को सर्वोच्च निराकार शक्ति के रूप में स्थापित किया। देवताओं और असुरों द्वारा समुद्र मंथन के दौरान भयंकर विष हलाहल निकला। सृष्टि की रक्षा के लिए महादेव ने उसे पी लिया, लेकिन कंठ में धारण किया, जिससे उनका कंठ नीला पड़ गया और वे नीलकंठ कहलाए। कमलेश वाघेला।